फिलिप मुझसे शादी करना चाहता है। बेचारा कुंवारा मरेगा। पर मैंने तो हाँ कह दी। ना हाँ, ना, मैं आपसे पूछ नहीं रही। तो पूछ लेती। तो अब क्या? परी माँ, कैसी हो बेटी? फिलिप जी, कितना प्यार करते हो मेरी बेटी से? अपनी जान से भी ज्यादा। सही जवाब।